आज मैं आपको कुछ दिखाने वाली हूँ। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल आदिश्री गुप्ता। आई होप सो कि आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। आज हम आए हैं कालिका जी दर्शन करने के लिए, जो ये दिल्ली में पड़ता है और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का, आप देख सकते हो। और यहाँ पे कितनी सुंदर सुंदर नक्काशीदार मूर्ति बनाई गई है, दीवारें हैं और यहाँ पे लोग दर्शन के लिए आते हैं। आप देख सकते हो ये महादेव हैं और ये कितना प्यारा नज़ारा, खूबसूरत नज़ारा है। यहाँ पे लोग दर्शन के लिए लाइन लगाए हुए हैं। सो गाइस, अगर आपको ऐसे ही वीडियो हमारी देखनी हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।